हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Xiaomi 14 CV के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू है, जैसे कि आपको किसी भी ऐप का नोटिफिकेशन आता है गाइस, तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड शो नहीं करता, आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं देता, शो नहीं करता, तो आप कैसे है प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाइएगा। तो गाइस यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड अलार्म टोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड अलार्म टोन सेट नहीं होगी तो यहाँ से आप सेटअप कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से गाइस आप अपने हिसाब से देखिए एडजस्ट कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा, इंक्रीज कर दीजिएगा। एंड यहाँ से गाइस आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो यहाँ से आप साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा इस, तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।